उस पर चोट लगा है गाड़ी में? हाँ, गाड़ी में थी तो छोटे ट्रक के ऊपर जो गाड़ी ट्रक के ऊपर हमने पिघला हर को बुलाओ, हर को बुलाओ। और नहीं आगे छाया हुआ था। गौरी आजा ए गौरी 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 हर रिस्पॉन्स देता है। अच्छा वो कान भी हिलाता है। तो पता चलता है कि सुन रहा है। हाँ, बस भीड़ है जाते। अभी तो आ जाते। आ जरा आ जरा हर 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 लाया जा सकता है। और हरो आ जाओ। ए हर आओ लो आओ हर इधर आओ गौरी इसका ड्रेसिंग लग रहा है दवा लगाते फिर पानी जाके भिगो के आते हैं फिर लगता है दवा। हाँ 1 हफ्ता लगेगा रहता है। ठंडा भी रहेगा जाके पानी में बैठ उसके ऊपर भी हम लोग अभी छाता लगवाने की सोच रहे हैं।